हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं ASR सर्विस सेंटर। सर्विस सेंटर में आपका स्वागत है। मैं हूं मरजीत फ्रॉम उत्तर प्रदेश गोरखपुर से। आज ये वीडियो में जानने वाले हैं फ्लेक्सिबल होस्ट के बारे में। हमें एक फ्रेंड ने पूछा था ये फ्लेक्सिबल हो जाता है, ये क्या, इसका पूरा नाम क्या है, ये एसी में क्यों लगाया जाता है, इसका काम क्या रहता है। तो ये वीडियो में इसी के बारे में जानने वाले हैं। ये फ्लेक्सिबल होस्ट का क्या काम है, ये कैसे बन रहता है, इसका अंदर जो रहता है क्या चीज़ रहता है, और इसके क्या क्या फायदे हैं, क्या क्या नुकसान से हैं। नुकसान से नहीं, नुकसान तो नहीं, इसके फायदे के लिए यूज किया जाता है। अगर आपको इसके बारे में मालूम है तो वीडियो को स्किप कर सकते हैं, नहीं मालूम है तो पूरा वीडियो देखिए, आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कर सकते हैं, नहीं तो आप डिसलाइक कर सकते हैं। हम आपके हेल्प के लिए कुछ आइडियाज बताने वाले हैं जिससे आपका बिजनेस ग्रो हो सकता रहेगा। जैसे आप एसी, टेक, फ्रिज, वॉशिंग मशीन, कोई सा भी टेक्निकल वर्क करते हैं तो हम आपको ऑनलाइन काम दिला सकते रहेंगे। तो आप पूरा वीडियो देखिएगा, आपके लिए हेल्पफुल जरूर रहेगा। तो अभी आप ये पाइप देख रहे हैं, ये जो है एक फ्लेक्सिबल होज कहा जाता है। नॉर्मली जो है फ्लेक्सिबल होज है, इसलिए फ्लेक्सिबल होज कहा जाता है क्योंकि ये फ्लेक्सिबल है, आसानी से किधर भी ये बैंड हो जाता है, मुड़ जाता है। ये फ्लेक्सिबल है, ये लचीला है, ये इसलिए से फ्लेक्सिबल होज कहा जाता है। ये जो बना हुआ है स्टेनलेस स्टील का बना हुआ है, स्टील का बना रहता है। इसके अंदर जो रहता है एक और भी लेयर रहते हैं जो स्प्रिंग नुमा रहते हैं, जिसकी वजह से ये किधर भी ये आसानी से घूम जा रहा है। इसका नाम जो है, ये जो है इसका नाम जो है देख सकते रहेंगे, इसे कहते हैं वाइब्रेशन एलिमेंटर कहते हैं। ये जो है कि वाइब्रेशन एलिमेंटर है, जो हमारे सिस्टम में बड़े बड़े सिस्टम रहते हैं या बड़े बड़े कंप्रेसर्स लगे हैं उसमें, या फिर छोटे भी कंप्रेसर लगे रहते हैं। कई बार हमारे सिस्टम जो पाइपिंग वगैरह रहते हैं वो क्रैक हो जाते हैं, बार बार लीक हो जाते हैं, या फिर टूट जाते हैं, ज्वाइंट वगैरह रहते हैं टूट जाते हैं। या बड़ी बड़ी मशीनें जो रहती है, कंप्रेसर रहते हैं, सेमी हार्मेटिक कंप्रेसर हो गया, चिलर्स हो गया, तो भी जब हमारा चर्निंग करता है तो वाइब्रेट करता है, हमिंग का आवाज़ करता है, वाइब्रेट करता है बहुत। तो कंडीशन में जो पाइपिंग वाले रहते हैं उसके साथ में टच रहते हैं, वो जो है बार बार क्रैक हो जाते हैं या लीक हो जाते हैं। तो सबको सेफ्टी के लिए और सबको सेफ के लिए जो वाइब्रेशन लेस है, ये जो इसका काम जो है, ये वाइब्रेट को जो है लेस करता है, नॉइज को लेस करता है। ये जब क्योंकि वाइब्रेशन होता है यहाँ पर, जब देख सकते फ्लेक्सिबल टाइप है, स्प्रिंग टाइप है, जब यहाँ पर कंप्रेसर है या कोई भी चीज़ यहाँ पर जब वाइब्रेशन करेगा तो यहाँ तक आते आते यहाँ तक जो है आते थे खत्म हो जाता है, वाइब्रेशन जो रहता है खत्म हो जाता है, हिलना जो रहता है खत्म कर देता है। क्योंकि इसके अंदर जो स्प्रिंग्स लगे रहते हैं जो आपस में सेट हो जाते हैं। तो मेन इसका काम यही रहता है, वाइब्रेशन को कम करना या फिर नॉइस को कम करना। एक सेफ्टी डिवाइस भी है, सेफ्टी डिवाइस भी कर सकते हैं। जो कंप्रेसर के या कापर पाइप वगैरह है, कोई भी पाइप वगैरह है, क्रैक होने से, लीक होने से ये बचाता है। क्योंकि जो हमारा जो फ्लेक्सिबल होता है, ज़्यादा हार्डनेस रहेगा, जो हमारा मशीन जो कंप्रेसर या कोई भी चीज़ जब ज़्यादा हम करेगा, वाइब्रेट करेगा, हिलेगा, तो जॉइंट्स रहते हैं वो हिल हिल के लीक होने के चांसेस रहते हैं। तो उसको सेव के लिए ये यूज किया जाता है। ये जो है क्या, इसे फिटिंग्स देख सकते हैं, अलग अलग साइज की, अलग अलग पाइप की अलग साइज के लिए आते रहेंगे। इसका और भी एक जो और भी इसका यूज हो जाता है कई जब यहाँ पर जो पाइपिंग वाले रहते हैं, अगर हमारा फेस टू फेस नहीं मैच हो रहा है, कोई पाइपिंग हो रहा है अगर सीधा सीधा अगर नहीं मैच हो रहा है, थोड़ा सा आगे पीछे हो गया है, या फिर बैंड है या घुमाना है, उसके लिए एडजस्ट के लिए भी इसको लगाया जा सकता रहेगा। लेकिन ज़्यादातर हमारा यूज जो है सेफ्टी के लिए, जो वाइब्रेशन को जो है, नॉइज़ को, वाइब्रेट को जो रहता है, इसको कंट्रोल करने के लिए लगाया जाता है। जैसा कि आप लोग देख सकते रहेंगे, ये हमारा सक्शन पाइप हो गया या डिस्चार्ज पाइप हो गया या नॉर्मल पाइप हो सकता रहेगा, ये लगाया जाता है। कहीं पे भी इसको लगाया सकता रहेगा जहाँ पे आपको वाइब्रेशन से बचाना है, पाइप वगैरह है, चाहते हैं जो हमारा जो सिस्टम है एक जगह वाइब्रेट हो रहा है, वो पाइप के माध्यम से आगे हमारा वाइब्रेशन न जाए या नॉइज आगे न जाए, वहाँ पे इसको यूज कर सकते रहेंगे। तो इसका पूरा नाम यही रहता है, इसको कहा जाता है वाइब्रेशन एलिमेंटर कहा जाता है। ये जो फ्लेक्सिबल होज है। अगर आपको इसमें कुछ जानने सीखने को मिला है, अच्छा लगा है वीडियो, तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, नहीं तो आप डिसलाइक कर सकते हैं। और इस तरह से हमारा थ्योरिकली या प्रैक्टिकली वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद जो बेल आता है उसको ऑन कर दें, ऑल नोटिफिकेशन आता है उसको ऑन कर दें, जिससे कोई सा भी इस तरह से वीडियो बनाए तो आपके पास भेज सके और आप भी सीख सके, देख सके। हमने कहा था आपके हेल्प के लिए कुछ आइडियाज़ बताने वाले, तो बहुत से कस्टमर क्लाइंट जो हमें बुलाते हैं काम के लिए, हम दूर रहते हैं तो सभी के पास नहीं जा सकते रहेंगे, तो हमने आइडिया यही निकाला है, जैसे कि आप दिल्ली से हैं, मुंबई से हैं, गुजरात से, यूपी से, कहीं से भी आप बिलोंग करते हैं, आप अपना कॉन्टैक्ट नंबर जो रहता है वो कमेंट में डाल दीजिए। कॉन्टैक्ट नंबर प्लस लोकल एड्रेस अपना कमेंट में डाल दीजिए, जिससे आपके एरिया से कोई भी कस्टमर क्लाइंट अगर हमें कॉल देगा, हमें बुलाएगा, तो उसका कॉन्टैक्ट नंबर आपको दे देंगे या आपका कॉन्टैक्ट नंबर कस्टमर को दे देंगे, जिससे आपको ऑनलाइन काम मिल सकता रहेगा, आपका बिजनेस ग्रो हो सकता रहेगा। तो आप पूरा वीडियो देखिएगा, आप तो इस तरह से आपको हेल्प हो सकता रहेगा ऑनलाइन। अगर आपको अच्छा लगा है
तो हमसे जुड़ सकते हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। सब्सक्राइब करने को जो बेल आता है उसको ऑन कर दें, ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दें। आज आपका दिन शुभ हो। थैंक यू फॉर वॉचिंग।